तुम क्या कर रहे हो? यहाँ इतना शोर क्यों है? लॉर्ड पीरस, आपको फाइनली जगा हुआ देखकर खुशी हुई। सच में? मुझे भी ये जानकर खुशी हुई। हाय, हमने तो आपको नहीं जगा दिया ना? ये क्या हुआ? आपकी एक चीख भी एक प्लेनेट को नष्ट कर सकती है। पीरस के आसपास कभी भी लापरवाही नहीं बरतनी चाहिए। खैर, मुझे लगता है नष्ट करने के लिए इससे भी बुरे प्लैनेट्स थे।